अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम करता हूं आपको हमारे यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड, हम इस वीडियो में बात करेंगे पाकिस्तान और चीन के कंबाइन फाइटर जेट JF-17 थंडर ब्लॉक 3 की और रूसिया के फाइटर जेट Su-34 की। आया क्यों इंटरनेशनल मीडिया इस बात पर बात कर रहा है कि पाकिस्तान का JF-17 थंडर ब्लॉक 3 रूसिया के Su-34 से बेहतर है। ख़ास तौर पर इंडिया का मीडिया रिपोर्ट्स इस बात का दावा कर रहे हैं कि ईरान पाकिस्तान से JF-17 थंडर ब्लॉक 3 ख़रीद रहा है, जबकि ईरान के पास दूसरा ऑप्शन Su-34 तैयारे की सूरत में मौजूद है। रूस का Su-34 लड़ाका तैयारा टेक्निकी लिहाज से एक जदीद और ताकतवर प्लेटफॉर्म है, ताहम यूक्रेन में इसकी कारकर्दगी के हवाले से बाज़ रिपोर्ट्स में चैलेंजेस और नुकसान का जिक्र किया गया है। ईरान ने पाकिस्तान से JF-17 थंडर तैयारों की ख़रीदारी में दिलचस्पी ज़ाहिर की है और इस सिलसिले में मुज़ाकरात भी हुए हैं। इससे कबल ईरान रूसिया से Su-34 तैयारे ख़रीदने जा रहा था, लेकिन रूस का Su-35 तैयारे यूक्रेन में चैलेंजेस के पेश नज़र ईरान ने JF-17 थंडर ब्लॉक 3 ख़रीदने का फ़ैसला किया है। ताहम पाकिस्तान और ईरान के दरमियान JF-17 तैयारों की मुमकिना फ़रोख्त पर बैनुल-अक़वामी पाबंदियों और जोग्राफियाई सियासी अवामिल की वजह से अमली मुश्किलात का सामना हो सकता है। अगर हम बात करें इन दोनों के मुवाज़ने की, तो दोनों तैयारे टेक्निकी लिहाज से मुख्तलिफ़ अवामिल और मुख्तलिफ़ मकासद के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। ये कहना दुरुस्त नहीं होगा कि Su-34 नाकाम हो चुका है या JF-17 थंडर ब्लॉक 3 की कामयाबी की वजह से दोनों तैयारे मुख्तलिफ़ टेक्निकी खसूसियात और मकासद के हामिल हैं और इनकी कारकर्दगी का इंसार मखसूस हालात पर इस्तेमाल किया जाता है। जबकि माहिरीन का कहना है कि दोनों तैयारे ही बेहतरीन खसूसियात के हामिल हैं और जंगी हालात में अपने अपने मुल्क के दिफा की बेहतरीन सलाहियत रखते हैं। आपका इस बारे में क्या कहना है? हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।